दोस्तों इंडिया और इंग्लैंड के बीच तीसरा टेस्ट मैच 15 फरवरी को राजकोट में खेला जाना है, जिसमें इंडिया की तरफ से हमें कुछ बदलाव देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि टीम इंडिया में जुड़े सरफराज खान और विकेटकीपर ध्रुव जुरैल आज के दिन काफी लंबे समय तक प्रैक्टिस करते हुए नजर आए और साथ ही में ध्रुव जुरैल ने विकेट कीपिंग में काफी देर तक हाथ आजमाए। तो इस हिसाब से हमें कल की टीम में 2 बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। तो कल की संभावित इंडिया की प्लेइंग 11 कुछ ऐसी हो सकती है। यशस्वी जायसवाल, रोहित शर्मा कप्तान, शुभमन गिल, सरफराज खान, के राहुल फिट नहीं है तो वो तीसरे टेस्ट मैच से बाहर है। रजत पाटीदार, ध्रुव जुरैल विकेटकीपर, रविचंद्रन अश्विन, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। तो दोस्तों ये है टीम इंडिया की संभावित प्लेइंग 11 जो कल तीसरे टेस्ट मैच में खेलते हुए नजर आ सकती है। तो वैसे आपका क्या कहना है इस संभावित प्लेइंग 11 के ऊपर, मुझे कमेंट में बताएं।